तो देखिए दोस्तों, करवा चौथ पे कितनी बेहतरीन चूड़ियाँ आ रखी हैं शॉप में। ये देखिए, इतनी खूबसूरत खूबसूरत चूड़ियाँ आ रखी हैं, बहुत सुंदर। डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज बहुत ही अच्छा दिन है, पूछो कैसे। 10 दिन के बाद दोनों बच्चे स्कूल गए हैं और थोड़ा घर का माहौल शांत हो रखा है। और मैंने दोनों को काले चने फ्राई करके दे रखे हैं। और आज मैं बालों में मेहंदी लगाऊंगी क्योंकि मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं। और भी बहुत सारे काम हैं मिलते हैं थोड़ी देर में। और आज जाऊंगी मैं थ्रेडिंग कराने के लिए और चूड़ियाँ लेके आऊँगी। साड़ी तो उस दिन शॉपिंग करके आ गई थी और मेरे फौजी साहब ने बोला चूड़ियाँ लेके आओ, थ्रेडिंग करा के आओ। तो देखती क्या क्या, और उनसे भी कभी ना कभी एक न एक दिन आपको ज़रूर मिलाऊंगी। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो बाहर धोए जा रहे हैं कपड़े, आप लोगों को मशीन की आवाज़ आ रही होगी। और ये देखिए, सीमियाँ गर्म हो रही है स्वामी जी के लिए, वो उधर बैठे हैं। तो मैं उनको सीमियाँ पहुंचाती हूँ और मिलते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, दिख रहा, मैं फिर से ऐसे करके दिखाती हूँ। ये देखिए, तो ये सिंगापुर वाली बहन ने चॉकलेट भेजी है किसी के हाथों से बच्चों के लिए। तो इतना सा भी बहुत होता है प्यार मौसी का, तो बच्चों को दूंगी। तो ये चल रही है किचन में सफाई अभियान। अच्छे से सफाई होगी आज किचन में। ये हो गई ये मेरी तैयारी बालों में कलर लगाने की। मैं कलर लगाती, बालों में कलर लगा। तो दोस्तों ये देखिए, मैंने लगा लिया है बालों में कलर। और ये बन रहे हैं, देखिए मेरे काले चने बच्चों के लिए। इसके पापा गए, ये देखिए गर्मा गर्म धुआं आ रहा, धुआं। ये गए बच्चों को लेने के लिए। एक तो अभी आएगा 2 बजे बेटा, बेटी आएगी 3 बजे। और मैं बना रही खाना, साथ ही साथ बाल भी हो जाएंगे अच्छे से। फिर बालों को धोऊंगी। और फौजी साहब इतना चढ़ा रहे थे, बोल रहे अरे बुडरी लगा ले मुंड माँ रंग, परसों करवा चौथ। तो मैंने लगा लिया तो ये देखिए, मैंने शॉप में भी ये मेहंदी और ये करवा माता की फ़ोटो, ये देखिए करवा माता की फ़ोटो, कैलेंडर और ये व्रत की किताबें और ये करवे सजा रखे हैं। और ये छन्नियाँ भी रखी हैं, दिए भी रखे हैं शॉप में। और इधर चुन्नी उन्नी सब कुछ, सब पूजा का सारा सामान सजा रखा है। और अभी बस इतना ही दिखाती हूँ। देखा आपने, मैंने दुकान में अच्छे सब कुछ सजा रखा है। दिन के टाइम थोड़ी देर शॉप बंद रहती है जब तक वो बच्चों को लेने जाते हैं और मैं खाना बना रही हूँ। उसके बाद वो जैसे ही आएंगे खाना खाएंगे फिर शॉप खुल जाएगी। तो शॉप अपनी घर की है, दिन रात सुबह शाम चलती रहती है। और मिलते हैं थोड़ी देर में, खाने की सीटी आ रही है। तो दोस्तों सारा दिन बीत गया और मुझे बिल्कुल याद नहीं था कि ब्लॉग बनाना है। और देखिए, मैंने बालों को धो दिया और मेरे बाल बिल्कुल ब्लैक हो गए, चमकदार। और मैंने अपना चेहरा भी अभी अच्छे से धो लिया फेस वॉश से। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मेरा चेहरा धीरे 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 करके इतना साफ़ कैसे हो रहा है। तो अगर आप लोग मुझे कमेंट्स करेंगे कि आपने क्या लगाया तो मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि मेरे पास एक ख़ास दवाई है जिससे चेहरे में पिंपल्स वगैरह, निशान वगैरह हटने के लिए होती है। तो आप सभी लोग कमेंट्स करेंगे तभी मैं आपको बताऊंगी, और मेरे ब्लॉग को देखेंगे तब भी मैं आपको बताऊंगी कोई बात नहीं। तो बहुत ठंडा लग रहा है, ठंडा तो हो ही रहा है, मैंने स्वेटर भी नहीं पहनी है। और गर्मा गर्म चाय पीती हूँ आराम से। आप सभी लोगों से मिलती हूँ थोड़ी देर में। दोस्तों शाम को घूमने का टाइम और चारों तरफ धीरे धीरे अंधेरा होने लगा। और बिटिया रानी गई अंदर दूध लेने के लिए। उसके बाद हम दोनों के दोनों जा रहे हैं घूमने। तो मैंने अपने बालों को थोड़ा बहुत सुखा लिया है और थोड़ा बहुत मेकअप कर लिया है। और मैं अपने लिए चाय गर्मा गर्म अदरक वाली बनाने जा रही हूँ। बनी हुई थी लेकिन सब लोगों ने मेरी हिस्से की चाय पी ली। तो मैं अपने लिए नई चाय बनाऊँगी मस्त वाली, जिसमें अदरक होगा, जिससे मुझे जुकाम भी नहीं लगेगा। और कैसी लग रही हूँ मैं? लग तो प्यारी रही हूँ शाम का नज़ारा, ऊपर अंधेरा होने वाला है और ये प्यारे प्यारे फूल खिले हैं।
चलती हूँ बहन से मिलती हूँ। क्या निकाले, अंधेरा हो, शूज़ निकाल रही है और हम लोग जा रहे हैं कुछ लेने के लिए। समाया कहाँ जा रहे हैं हम? तो तुम्हारा चेहरा ही नहीं दिख रहा है, क्या हुआ, अंधेरा क्यों आ रहा है? समाया हो रही तैयार, तो हम दोनों बहनें जा रहे हैं थोड़ा सामान खरीदने के लिए और बाहर बहुत अंधेरा हो चुका है। टाइम अभी ज़्यादा नहीं हो रहा है लेकिन अंधेरा, चारों तरफ अंधेरा और समाया खेल रही है। हम दोनों के दोनों जा रहे हैं अपने लिए कुछ ना कुछ लेने के लिए और अभी लेके आते हैं। तो ये समाया चल पड़ी अपनी मम्मी के साथ और मैं पीछे पीछे जा रही हूँ और हम लोग पहुँच गए हैं शॉप में। यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं और हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या क्या है अंदर जाके शॉप में। तो ये आ चुके हैं हम लोग शॉप में। यहाँ पे चूड़ियाँ हैं, क्या क्या हैं और समाया बड़े ध्यान से देख रही है, बहन पूछ रही है। तो ये मालती देख रही है नेल पेंट। समाया बहुत ध्यान से देख रही है अंदर की चीज़ों को। तो जल्दी से एक चीज ले लूंगी समाया के लिए, पर्स वर्स नहीं। समाया क्या चाहिए? तो देखिए दोस्तों, करवा चौथ पे कितनी बेहतरीन चूड़ियाँ आ रखी है शॉप में, ये देखिए। कुछ शॉपिंग रह गई थी छोटी मोटी सी, जो कि उस दिन घंटाघर में नहीं हो पाई और फौजी साहब की जेब भी तो पूरी पूरी खाली करनी है करवा चौथ के लिए। तो बहुत और सामान ले जा रही हूँ, घूम घाम के भी चली जाऊँगी। तो अब हम जा रहे हैं सेब लेने के लिए शाम के टाइम। आगे पीछे लगे हम लोग। तो दोस्तों ये देखिए, हम लोग सीक्रेट रास्ते से जा रहे हैं। ये आप लोगों को दिख रहा है, ये है नहर वाला रास्ता। आगे बहुत अंधेरा है और हम टॉर्च से जा रहे हैं, वो आगे चली गई। अभी तो मुझे बिल्कुल ठंडी नहीं लग रही है। अभी बीच में नहीं होता कि 2 दिन खूब बारिश लग रही थी, और बारिश कर ठंडी लग रही थी। ये अभी तो मौसम बदलता है, कभी ठंडा होगा कभी गर्म होगा। अरे ये मैं क्या करवा चाहता था कि रात को ना उस दिन मैं ऊपर गई थी ना, मुझे लगा कि मेरे ठंड के कारण ही कुछ हुआ। नहीं तो चलो, नहर पार हो गई। समाया दौड़ रही हो क्या? गिरना नहीं, गिरना नहीं, मम्मी का हाथ पकड़ के चलो। तो हम दोनों ने ले लिया है सामान उमान। अब मैं जा रही हूँ अपने घर और बहन जा रही है अपने घर। मैं ब्रेड लेने जा रही हूँ, उसके बाद जाती हूँ घर। तो दोस्तों मैंने ये ले लिए सेब, ब्रेड वगैरह और जितने देर बहन के साथ ही घूमी फिरी चीज़ें ले करके रख दी हैं उसी के घर में, क्योंकि वहीं तैयार होंगी करवा चौथ के दिन। तो यहाँ पे आप लोगों को चक्की की आवाज़ आ रही होगी, देखिए धीरे धीरे। और मैं जा रही हूँ। मैं आई घर और घर आने के बाद मैं बना रही हूँ यहाँ पे आलू मेथी की सब्ज़ी, जो कि ठंडियों में बहुत अच्छी लगती है। और मेरे हाथ में झाड़ू, मैं लगा रही हूँ झाड़ू।